औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अज असी गुलजार लाइवस्टॉक फार्म के यूट्यूब चैनल तो तुहाडी खिदमत च हाज़र हाँ। तो अल्लाह ताला की रहमत के नाल माशाअल्लाह अज कणक जिहड़ी गाहन लगे हैं। अल्लाह ताला दे करम दे नाल, फजल दे नाल, रहमत दे नाल दोस्तों नूं अज दे व्लॉग दिखाया जा रहा है कि कणक जिस तरह कि पहले व्लॉग में दिखाया सी तैयार सी अलहमदुलिल्लाह। तो कटाई हो के अज माशाअल्लाह कणक नूं जिहड़ा थ्रैशर लगा ली की गई है। माशाअल्लाह दोस्त शुरू हो गए हैं अलहमदुलिल्लाह कणक गाहन लई। स्पैशली अज वाला जोड़ा व्लॉग है वह अपने परदेसी भाइयों के लिए है जोड़े मुल्क तो दूर बैठे ने तो इन्होंने चीज़ों मिस करते हैं, क्योंकि हर जोड़ा बंदा जोड़ा अपनी मिट्टी नाल प्यार करता है वो इन्होंने चीज़ों बहुत ज़्यादा मिस करता है। कि जिस तरह आप होंने से उत्थे अपने वतन में इन्होंने चीज़ों के सारे मिल के शामिल हो जाती। तो साड़ी कोशिश है कि जोड़े दोस्त इन्होंने चीज़ों मिस करते हैं उन्होंने ये चीज़ां जिहड़ियां ने दिखा के तो उन्होंने कमी नूं जिहड़ा पूरा किया जाए। दोस्त माशाअल्लाह दोने खड़े ने, हुण जिहड़ा कोई दोस्त आंदा है उन्होंने दोनों जने मिल के पंड छका देंदे ने। ते आस्ता आस्ता वो पंडा जिहड़े दोस्त ने उत्थे लैके आ रहे हैं मशीन के उत्ते। जो कारा भारा लग जाता तो यकदम ही ट्रैक्टर, हालांकि रूसी ट्रैक्टर है तो ट्रैक्टर जोड़ा वो बह जाता है, मशीन की स्पीड हो आस्ता हो जाती है। दोस्तों माशाअल्लाह पहला तोड़ा जी अल्लाह ताला की रहमत के नाल मशीन तो भर लिया दाणियां दा अलहमदुलिल्लाह।